एक छोटे से शेर से स्टार्ट करते हैं। नया एक सितारा मिला, नई एक परछाई मिली, वो खुश नसीब है कि उसको मैं मिला, मैं खुश नसीब हूँ कि मुझको वो मिली। एक और छोटी सी, तेरा मिलना मेरी यादों में भर गया शायद, कोई हसीन ख्याल था जो मिलने पर बिखर गया शायद, एक गुमान था मगर यकीन के परे, एक शख्स था बाहर मगर दिल में घर कर गया शायद। अभी स्टार्ट करते हैं गजल। दफातन कभी दूर मत होना, होना हो तो इतना करीब मत होना, चाहे जो कर लेना इन दरमियाँ, मगर किसी के लिए मजबूर मत होना। हिजर की रात का जिक्र किया है पूरा, स्टार्टिंग से लेकर एंड तक, जो बचा जो हुआ हुआ, जो नहीं हुआ। हिजर की रात महबूब की यादों से घिरी होती है, एक अनसुलझी सी कश्मकश से जुड़ी होती है, बिना किसी शख्स के बातों से भरी होती है, बिना किसी जवाब के तारों के माफिक सवालों से जड़ी होती है। शबे हिज्र की चांदनी उसकी आंखों की चमक सी लगती है, उसकी हंसी टूटते तारों की खुशी सी लगती है, उसके टूटने का गम हिज्र गुजारे शख्स को होता है, उस और आधी रात में वसल के तसव्वुर के आने से वो रात हिज्र की लात लगती है। हवाओं से लिपट कर वो शख्स कुछ गुनगुनाता है, कभी आसमां तो कभी तारों को देखकर मुस्कुराता है, अपनी हालत और जज्बातों को गुमराह करके वो शबे हिज्र को यादगार बनाता है। एक उसी की सिर्फ कमी होती है, आधी शब में भी आँखों में नमी होती है, पूरी शब उसके ख्वाबों ख्यालों में कट जाती है, उलझन उलझन ही रहती है, तारों के माफिक टूट के गिर जाती है। शब खत्म होने पर होती है, उसकी यादों का पैमाना छलक उठता है, छलक उठे पैमाने से रमज कई उभर कर आते हैं, उन रम्ज के पीछे एक नई कहानी होती है, वसल की रात पहली मुलाकात, कुछ अंग कहे कुछ अनसुने ख्वाब, जैसे चमकता हुआ महताब, जैसे टूटते तारों से मांगी हुई मुराद, इन सब का जिक्र पल भर में इंतहा लेती हुई शब में होता है, मगर पहली शबे हिज्र में कुछ खंजर जड़े होते हैं, इन खंजर का घाव बड़ा गहरा होता है, घाव मिट जाते हैं मगर निशान पड़ा होता है। एक बागी मोहब्बत ने बागी शिकायत की, क्यों तरसता है वो जिसने सच्ची इबादत की, इल्तिजा तो सिर्फ एक थी मोहब्बत की, मगर आरज़ुओं ने छील दी खाल इल्तिजा की, कुछ वादे थे आखिरी सांस तक लम्हात जुटाने के, कुछ वादों ने ही तोड़ दी सांस लम्हात जुटाने की, क्या वफा में सच्चे मुसाफिरों की राह हिज्र होती है, क्या वफा में सच्चे मुसाफिरों की राह हिज्र होती है, फिर छोड़कर चलते हैं दयार वफा की। मेरे मयार को दयार वफा से कोई रंजिश नहीं, मगर रिश्तों में लगी है गांठ ऐदे वफा की, यूँ तो मोहब्बत का बीज बोते फिरते हो, शायद काट दी है जड़ वफा की। एक लड़की की तारीफ में लिखा था, हाँ, तुम्हें किसी शायर का हसीन ख्वाब कहूँ, या मुस्कुराता हुआ महताब कहूँ, या किसी बच्चे की पहली मुस्कान कहूँ, या तुम्हें कोई हसीन अल्फाज कहूँ, क्या तुम्हें गर्दू का साज कहूँ, या किसी के सजदे की इनायत का अंजाम कहूँ, क्या तुम्हें आयत कहूँ, या तुम्हें जन्नत का हसीन एहसास कहूँ, तुम्हें देखूँ या तुम्ही में डूब जाऊँ, तुम्हें कुछ बोलूँ या तुम्हें ही सुनता जाऊँ, तुम्हारी मासूमियत को समझूँ या खुद मासूम बन जाऊँ,
बड़ी कश्मकश में हूँ, खुद को बदलूँ या तुम्हारे साँचे में ढल जाऊँ। धड़कने दिल से न जाने क्या कहती है, फ़ज़ा में कैसा रुत है किसी आशिक का ख्याल कहती है। कितनी काविश से एक नई इब्तिदा हुई है, रात की चांदनी तारों से छुपकर सारी बात कहती है। एक है, जिंदगी की गर्दिश में एक शख्स रुखसत होगा, जिंदगी अधूरी होगी सिर्फ उसी शख्स से दूरी होगी। मोहब्बत का इंतहा कहाँ कभी होता है, वो दिल में ही थी दिल में ही होगी। न जाने उसके जाने का गम कैसा होगा, न जाने उसके जाने का सबब कैसा होगा। हमारा माजी तो बीता पास पास, न जाने दूरियों में रातों का दिन कैसा होगा। वो भूल जाएगी ये मुमकिन नहीं, तो बेसबब भूल जाने का सबब क्या होगा। उन लम्हातों का क्या होगा, उन जज्बातों का क्या होगा। भूल जाने में परेशानियों और याद आने में माजी ख्यालों का क्या होगा। तुमसे आखिरी बात कहनी है, उन बातों में आखिरी बात क्या होगी। कोई अलविदा कहेगा, कोई खुश रहने की दुआ देगा, मैं कहता हूँ चलो मेरे साथ एक नई शुरुआत होगी। थैंक यू।